ये वाला पेन है ना, हाँ, ये दोनों साइड में आता है दोनों साइड। और ये हर टाइम होता रहता है, हाँ, मतलब अभी भी हो रहा है। अभी भी हो रहा है। ढीला रखना है ना, बहुत बढ़िया। अब नीचे आ दो एक बार, ढीला, वेरी गुड। लूज, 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 इतना झुकने पे दर्द आ रहा था, वेरी गुड। कम हो गया, और आराम आराम से नीचे झुको।